السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. محترم حضرات، اس وقت آپ کے سامنے کچھ دیر گفتگو کرنے کے لیے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عظیم حدیث کا انتخاب کیا ہے. حدیث کے راوی صحابی رسول حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. بڑی مشہور حدیث ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او امرأة يتزوجها فهجرته الى ما هاجر اليه، رواه البخاری. یہ حدیث، اس حدیث کی اہمیت کو جاننے کے لیے اتنا جاننا کافی ہے کہ دنیا میں حدیث کی جتنی کتابیں ہیں ہر کتاب میں یہ حدیث موجود ہے سوائے موطا مالک کے. امیر المومنین فی الحدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح بخاری کا آغاز اسی حدیث سے کیا ہے. صحیح بخاری کی پہلی حدیث یہی، انما الاعمال بالنیات. اس کے علاوہ اور ساری کتابیں، حدیث کی مشہور کتاب ہے مشکات، مشکات کی پہلی حدیث بھی یہی، انما الاعمال بالنیات. امام عبد الرحمن ابن مہدی فرماتے ہیں، جو علماء سلف میں سے ہیں، ایک عظیم محدث ہیں، کہ میرا تو من کرتا ہے کہ حدیث کی کوئی کتاب لکھوں تو ہر باب کا آغاز اس حدیث سے کروں، ہر باب کے شروع میں پہلے یہ حدیث لاؤں پھر دوسری حدیثیں لاؤں، بار بار دہرا دہرا کر تکرار کے ساتھ. کیوں یہ حدیث اس قدر اہمیت کی حامل ہے؟ اس لیے میرے بھائی کی یہ حدیث نیت کی اہمیت بتاتی ہے. دین کے حوالے سے جو بھی کام ہم کرتے ہیں اس کے لیے ہماری نیتوں کا صحیح رہنا، نیتوں کا درست رہنا، ہمارے دل میں اخلاص کا پایا جانا کس قدر ضروری ہے، یہ حدیث اس کو بتاتی ہے. اس لیے محدثین نے کتابوں کا آغاز اس حدیث سے کیا، یہ بتانے کے لیے کہ دیکھو ہم یہ کتاب لکھ رہے ہیں مشہور ہونے کے لیے نہیں، نام کمانے کے لیے نہیں، عزت پانے کے لیے نہیں، اللہ کے دین کی خدمت کے لیے، پیارے نبی کی حدیثوں کی خدمت کے لیے. اخلاص نیت کے ساتھ ہم یہ کتاب لکھ رہے ہیں، اور وہیں پڑھنے والے کو بھی ایک پیغام دینا چاہتے ہیں جو کتاب پڑھ رہا ہے، کہ حدیث کی کتاب پڑھنے جا رہے ہو، علم حاصل کرنے جا رہے ہو، تو پہلے اپنی نیت کو سدھار لو. کیا نیت ہے، کیا جذبہ ہے، کیا ارادہ ہے، کس نیت سے پڑھنے جا رہے ہو، کس نیت سے علم حاصل کرنے جا رہے ہو. لوگوں میں مشہور ہونا ہے، علامہ کا ٹائٹل پانا ہے، یہ نیت اگر ہے، دنیا کمانا ہے، یہ نیت اگر ہے تو ابھی اپنی نیت کو درست کر لو. یہ میسج دینے کے لیے، پیغام دینے کے لیے محدثین کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین نے اپنی حدیث کی کتابوں کا آغاز اس حدیث سے کیا ہے. بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث ممبر پہ کھڑے ہو کے ارشاد فرمائی تھی. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے یہ حدیث جو آپ سے سنی ممبر پہ سنی تھی. کیا کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں، کیا فرماتے ہیں؟
आपने कहा इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमाल का दारो मदार नियतों पर है, अमाल का दारो मदार नियतों पर है। यानी किसी भी अमल के लिए नियत जरूरी है। जिस तरह फाउंडेशन के बगैर आप कोई बिल्डिंग नहीं बन सकते, बिल्डिंग तामीर नहीं कर सकते, इसी तरह से एक सालेह नियत के बगैर अमल सालेह भी नहीं कर सकते आप। इसलिए आप देखेंगे जितनी इबादतें हैं हर इबादत के लिए नियत शर्त है। वजू कर रहे हैं आप, वजू के लिए नियत जरूरी है। नमाज पढ़ रहे हैं आप, नमाज के लिए नियत जरूरी है। हज कर रहे हैं आप, नियत जरूरी है। रोजा रख रहे हैं आप, नियत जरूरी है। अब नियत का मतलब क्या है, नियत का मफहूम क्या है? नियत उसको नहीं कहते जिसे आज हमारे मुआशरे में नियत कहा जाने लगा है। जबान से नियत करना, जबान से बोलना, लोगों ने बाकायदा हर इबादत की नियत बना रखी है। वजू कर रहे हैं तो अतवज्जो लिरफ़इल हदस, ये बोलते नियत है। एतिकाफ करना हो तो नवई तो सुन्नत अल एतिकाफ, और नमाज की नमाज पढ़ते हैं तो मशहूर जुमला आप सब जानते हैं, चार रकात पढ़ता हूं। हमको तो याद भी नहीं हो क्या बोलते हैं, इस इमाम के पीछे मुंह मेरा क़िबले तरफ, क्या क्या सब बोलते हैं। ये सब लोगों की बनाई हुई चीजें हैं, ये सब लोगों का बनाया हुआ दीन है। हदीसों में कहीं आप ये नहीं दिखा सकते कि प्यारे नबी वजू की नियत इन अल्फाज में करे, नमाज की नियत इन अल्फाज में करे, रोजे की नियत इन अल्फाज में करे, कहीं नहीं दिखा सकते आप। सही हदीस तो छोड़ो, कोई ज़ईफ हदीस में भी नहीं दिखा सकते आप। क्यों जानते हैं? नियत कहते हैं दिल के अमल को, दिल के इरादे को। हम जो कहते हैं वजू के लिए नियत शर्त है, नमाज के लिए नियत शर्त है, रोजे के लिए नियत शर्त है, मतलब यह है कि दिल का इरादा, दिल का आजम। आप नमाज के लिए आ रहे हैं, आपके दिल में यह इरादा होना चाहिए मैं अल्लाह के लिए नमाज पढ़ने जा रहा हूं, अल्लाह को खुश करने के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए, फरीज़ बंदगी अदा करने के लिए, अपने गुनाहों से तौबा करने के लिए। यह इरादा दिल में होना चाहिए, उसी का नाम नियत है। जबान से बोलना उसे नियत नहीं बोलते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारो मदार नियतों पर है। नियत की मिसाल बुनियाद और फाउंडेशन जैसी है, और उस पर अमल की बुनियाद खड़ी होती है। हमारी नियत जितनी स्ट्रांग होगी अमल भी उतना ही ज्यादा सालेह होगा, और नियत जितनी कमजोर और वीक होगी अमल भी उसी कदर बेकीमत होगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वइन्नमा लिमरिइम मा नवा, आदमी को वही चीज मिलेगी जिसकी के उसने नियत की हो, आदमी को वही चीज मिलेगी जिसकी उसने नियत की हो। क्या मतलब है? हम जो भी अमल करते हैं ना, अल्लाह के पास सवाब कितना मिलेगा? अल्लाह हमारी नियतों के मुताबिक सवाब देगा। बज़ाहिर एक अमल करने वाला थोड़ा अमल कर रहा है, छोटा अमल कर रहा है, लेकिन उस अमल के पीछे जो नियत है बड़ी स्ट्रांग है, बड़ी मजबूत है, तो छोटा अमल करके भी बहुत सवाब पाएगा। अच्छा, मैं ढेर सारा अमल कर रहा हूं, बहुत बड़ा अमल कर रहा हूं, बहुत बड़ी नेकी कर रहा हूं, लेकिन उस अमल के पीछे जो नियत है गड़बड़ है, उसमें कमजोर है, तो मैं ढेर सारा अमल और बड़ी नेकी करके भी बहुत थोड़ा अजर व सवाब पाऊंगा। इसलिए सलफ सालिहीन रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन कहा करते थे रुब सगीरतिन तुकब्बिरुहा नैया व रुब कबीरतिन तुसग्गिरुहा नैया, बहुत सारे छोटे छोटे अमल ऐसे हैं जिन्हें नियत बड़ा कर देती है, और बहुत सारे बड़े बड़े अमल ऐसे हैं जिन्हें नियत छोटा कर देती है। कैसे भाई? मैं एक मिसाल देता हूं आपको। एक मजबूर आता है, ठीक है,
एक मजबूर आता है, अपनी मजबूरी बयान करता है, इंतहाई मजबूर है, और लोगों से कहता है कि मेरी मदद कीजिए, मैं इतना मजबूर हूं। एक शख्स उस मजबूर को 500 रुपये देता है, मगर कैसे देता है मालूम? उस मजबूर को हिकारत की नजर से देखते हुए, दिल में, हालांकि 500 रुपये दे रहा है, दिल में जो हमदर्दी के जज्बात होने चाहिए वो नहीं है, उस मजबूर को हिकारत से देख रहा है। देख के वो 500 की नोट फेंक के चले जाता है ऐसे ही। वही एक दूसरा शख्स है, सिर्फ 5 रुपये दे रहा है, उसके जेब में 5 रुपये हैं बस। इस मजबूर को वो 5 रुपये दे रहा है, लेकिन कैसे दे रहा है? उसकी मजबूरी को सुन के तड़प उठा है, उसका दिल तड़प रहा है, कह रहा है कि बेचारा कितना मजबूर है, कैसी मुश्किल घड़ी आ पड़ी है, और अफसोस है कि मेरे पास सिर्फ 5 रुपये हैं इस वक्त। काश के मेरे पास इस वक्त दौलत होती, काश के मेरे पास इस वक्त पैसा होता कि इस मजबूर की आज मैं ज्यादा से ज्यादा मदद करता। 5 रुपये देता है, उस मजबूर से तसल्ली की बात करता है, इत्मीनान दिलाता है उसे, हौसला देता है उसे, हिम्मत देता है उसे। आप मुझे बताओ, ये 500 रुपये जिसने सदका किया, इस मजबूर को दिया, और ये 5 रुपये जिसने दिया, दोनों का सवाब बराबर रहेगा क्या? 500 रुपये देकर भी वो शख्स अज्र व सवाब में 5 रुपये सदका करने वाले से बहुत पीछे रह गया। इसके सदके की मिकदार को तो बहुत ज्यादा है, 500 रुपये उसने दिए हैं, लेकिन दिल में जो हमदर्दी के जज्बात होने थे, दिल में जो तड़प होनी थी, दिल उस जज्बे से खाली है, उस हमदर्दी से खाली है, उस तड़प से खाली है। नतीजे में उसका 500 रुपये का सदका भी छोटा हो गया, और ये 5 रुपये का सदका जिसने दिया है, सिर्फ 5 रुपये का, उसका सदका 500 से बड़ा हो गया। क्यों? दिल में जो हमदर्दी के जज्बात पाए गए, दिल में जो तड़प पाई गई, दिल में जो वलवला पाया गया। इसीलिए मेरे भाई याद रखो, हमारे जो भी आमाल हैं, हमारी जो भी इबादतें हैं, अजर व सवाब अल्लाह ताला अमल की मिकदार को देखकर नहीं देता है, अजर व सवाब अल्लाह ताला अमल के पीछे जज्बा और नीयत कैसी है वो देखकर देता है। दो, एक जैद है एक बकर है, दोनों दो रकात नमाज पढ़ रहे हैं। यहां भी जैद दो रकात नमाज पढ़ रहा है, बकर भी दो रकात नमाज पढ़ रहा है, दोनों ने 10-10 मिनट में दो रकात नमाज पढ़ी। अजर व सवाब के एतबार से देखो तो दोनों के अजर व सवाब में जमीन और आसमान का फर्क है। कहने को दोनों ने दो रकात नमाज पढ़ी है, लेकिन अजर व सवाब में जमीन आसमान का फर्क हो गया कि जैद की नमाज में जो खुशू है, जो खुजू है, दिल की जो हाजिरी है, दिल के जो जज्बात हैं, वो बकर की नमाज में ना वो हाजिरी है दिल की, ना वो खुशू है, ना वो खुजू है। तो याद रखिए, ये तो एक मिसाल थी, तमाम आमाल के सिलसिले में उसूल यही है कि वह इन्नमा लिम्रे मनवा, आदमी को वही चीज मिलती है जिसकी कि उसने नियत की है। इसलिए मेरे भाई, अमल जब भी करने जा रहे हो, अपनी नियत का जायजा लो, अपनी नियत का मुहासबा करो, और अपनी नियत को स्ट्रांग और मजबूत करो। आपके अमल की अल्लाह के पास बड़ी कीमत होगी। ये नियत बार बार बदल जाती है, इसमें खोट आ जाता है, इसमें बिगाड़ आ जाता है, इसमें रियाकारी आ जाती है, इसमें दिखावा आ जाता है, बहुत संभालना पड़ता है दिल को। इसीलिए सुफियाने सौरी रहमतुल्लाह अली कहा करते थे कि मा आलस्तु शैअन अशद्द अलैया मिन नियती फइन्नहा तनक़लिबु अलैया। सुफियाना सौरी रहमतुल्लाह अली फरमाते थे कि मेरे नजदीक जिंदगी का मुश्किल तरीन काम अगर कोई है तो वो नियत की सुधार और नियत की इसलाह है। फइन्नहा तनक़लिबु अलैया, इसलिए कि ये नियत ऐसी है जो बार बार बदल जाया करती है।
उसे बहुत संभाल के रखना पड़ता है, बहुत जायजा लेना पड़ता है, उसका बड़ा मुहासबा करना पड़ता है, तब चलकर नीयत दुरुस्त रहती है। वरना शैतान रियाकारी के ख्यालात और रियाकारी के वसवसे, दिखावे के जज्बात पैदा करके हमारे अमल को, हमारी इबादत को, हमारी नेकी को मुतासिर करने की कोशिश करता है। जो होशियार बंदे होते हैं, जो शैतान की चालों से, हरबों से वाकिफ रहते हैं, वो शैतान के इस फरेब को जानकर शैतान को शिकस्त देते हैं और अपनी नीयत का मुहासबा करके उसको खालिस रखने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। हमें चाहिए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो तालीम है इस्लाह नीयत के हवाले से, नीयत की अहमियत के हवाले से, ज़िंदगी में इस तालीम को कभी ना भूलें, कभी फरामोश ना करें। अमल छोटा कर रहे हो, मामूली कर रहे हो, लेकिन अपनी नीयत का मुहासबा करना ना भूलें, जायज़ा लेना ना भूलें, हर तरह के रियाकारी और दिखावे के शायबे से पाक करके जो है अमल करना चाहिए। ऐसे अमल की अल्लाह के पास बड़ी कीमत होती है। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक व ताला कहने वाले को भी, सुनने वालों को भी ज़िंदगी में हर कदम इस्लाह नीयत की तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हमें और आपको रियाकारी के जज्बे से बचाए, हर अमल इखलास नीयत के साथ अल्लाह की रज़ा और अल्लाह की खुशनुदी को पाने की नीयत से करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।